अरे बेटे, तुझे थकान नहीं लग रही क्या? मैं तो कुछ और ही समझ रहा था। मरना तेरे को डर नहीं लगता? क्यों हिला डाला ना। 2 hours later. A few moments later. जो लाल वाला बटन है उसमें भूकंप लेके आओ या फिर भूचाल, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए। ये फंस गया सीएम। कौन है ये लोग? कहां से आते हैं ये? समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो ना? जय हिंद दोस्तों।